गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे आई विल कंटिन्यू द चैप्टर 6 दैट इज मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस ऑफ क्लास 12 बायोलॉजी. ओके, सो टुडेज चैप्टर इज द सेम, दैट इज चैप्टर 6 मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस. Molecular basis of inheritance. Now, in this chapter, we must go through the topic today, that is central dogma. Central dogma. Okay. तो हम किसके through जाएंगे, कौन topic use करेंगे यार? Central सेंट्रल डॉगमा, दैट इज इसको हम बोलते हैं सेंट्रल डॉगमा ऑफ जेनेटिक्स. अब देखो, व्हाट इज सेंट्रल डॉगमा? इट वॉज, ठीक है, दिस सेंट्रल डॉगमा वॉज प्रपोज्ड बाय फ्रांसिस क्रिक. The central dogma was proposed by Francis Crick in the year 1958. Next. According to the central dogma, according to the central dogma in molecular biology, according to the central dogma in molecular biology, the flow of genetic information, जो flow होता है genetic information का, वो क्या होगा? The flow of genetic information is unidirectional. The flow of genetic information is unidirectional. Unidirectional का मतलब क्या होता है? Unidirectional का मतलब होता है that is, ठीक है, from DNA to DNA. DNA से पहले DNA का copy बनेगा, ओके, देन डीएनए से आरएनए बनेगा और फाइनली आरएनए से प्रोटीन बनेगा. प्रोटीन इज फॉर्म, ओके, व्हेन फ्रॉम डीएनए डीएनए इज फॉर्म, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड रेप्लिकेशन. व्हेन फ्रॉम डीएनए टू आरएनए इज फॉर्म, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड ट्रांसक्रिप्शन. एंड व्हेन फ्रॉम आरएनए प्रोटीन इज फॉर्म, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड translation. Okay, that is the basic concept which was given by Francis Crick, and according to him, the flow of genetic information is always unidirectional. But later in 1970, okay, H.M. Temin, but later in 1970, H.M. Temin. Later in 1970, H.M. Temin reported that. What he report? He reported that flow of genetic information, flow of genetic information can be in reverse direction, can be in reverse direction. That is totally against the concept given by Francis Crick. But the question is, when H.F. Temin said that genetic information can be in reverse direction,
What is the base? The base is a discovery of a virus like HIV. Okay. Reverse direction. Also, that is from RNA to DNA. That is from RNA to DNA in some viruses. Some viruses. For example, we can take the example of HIV, human immunodeficiency virus, which is responsible for causing AIDS. Okay, now some viruses, and what is this process called? RNA to DNA formation, which is called reverse transcription, and the enzyme which perform it is called reverse transcriptase. Okay, so अब देखो क्या होगा, DNA to DNA, that is replication, DNA to RNA, that is transcription, RNA to protein, that is translation. This is the basic concept which is given by Francis Crick. Okay. DNA to RNA, transcription, RNA to protein, translation. Okay, now from DNA to RNA is transcription, but from RNA to RNA, RNA to DNA, इसको क्या बोलेंगे? Reverse transcription. Okay. So this is the change after the discovery or reporting done by H.F. Deming in 1970. Okay. Now this is clear. Now next come to the next topic, and the next topic is transcription. What is transcription? It is the process of copying genetic information from one strand of DNA into RNA. Now the next topic is transcription. Transcription. Question is, what is transcription? It is the process of, copying genetic information. It is the process of copying genetic information from one strand of DNA into RNA. क्या है ये? एक प्रोसेस है जिसके द्वारा जेनेटिक इंफॉर्मेशन का कॉपिंग होता है फ्रॉम वन स्ट्रैंड ऑफ डीएनए इनटू आरएनए. ओके, नाउ ऑल्सो द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन इन्वॉल्व्स one of the two strands of DNA. या कुछ बुक में लिखा हुआ है one of the two segment of DNA. तो DNA के replication और transcription में सबसे बड़ा अंतर है कि process of transcription involve
वन ऑफ द टू स्ट्रैंड्स ऑफ डीएनए, दो डीएनए स्ट्रैंड में से किसी एक स्ट्रैंड को वो इन्वॉल्व करता है फॉर द प्रोसेस ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। नाउ नेक्स्ट, एक कॉमन क्वेश्चन है कि जब डीएनए रेप्लिकेशन में दोनों स्ट्रैंड इन्वॉल्व हो सकता है तो ट्रांसक्रिप्शन में क्यों इन्वॉल्व नहीं होता है? व्हाई नॉट बोथ स्ट्रैंड ऑफ डीएनए आर इन्वॉल्व इन द ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस? रीजन व्हाई बोथ द स्ट्रैंड्स ऑफ डीएनए, रीजन व्हाई बोथ द स्ट्रैंड्स ऑफ डीएनए आर नॉट कॉपीड, आर नॉट कॉपीड ड्यूरिंग ट्रांसक्रिप्शन, ड्यूरिंग ट्रांसक्रिप्शन, ठीक है। इसका दो कारण है, पहला कारण क्या है वो समझ लो। फर्स्ट, इफ बोथ द स्ट्रैंड ऑफ डीएनए, अगर डीएनए का दोनों स्ट्रैंड ट्रांसक्रिप्शन करेगा, आर कॉपीड, ठीक है, इफ बोथ द स्ट्रैंड ऑफ डीएनए आर कॉपीड, दे वुड कोड, दे वुड कोड फॉर, दे वुड कोड फॉर टू आरएनए स्ट्रैंड्स विथ डिफरेंट न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस। दोनों डीएनए स्ट्रैंड से जो दो आरएनए बनेगा उन दोनों का न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंसेस अलग होगा, ठीक है, एंड इन टर्न टू प्रोटीन विथ डिफरेंट एमिनो एसिड सीक्वेंसेस, एंड इन टर्न टू प्रोटीन विथ डिफरेंट एमिनो एसिड सीक्वेंसेस वुड बी फॉर्म्ड, वुड बी फॉर्म, ठीक है, समझ आया। अगर दोनों स्ट्रैंड डीएनए का इन्वॉल्व होगा ट्रांसक्रिप्शन में, वो दो आरएनए स्ट्रैंड बनाएगा और दोनों आरएनए स्ट्रैंड का डिफरेंट न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस होगा। अब जब दो आरएनए डिफरेंट है तो उससे दो डिफरेंट प्रोटीन बनेगा, क्यों? क्योंकि दोनों प्रोटीन का जो एमिनो एसिड है वो होगा डिफरेंट एमिनो एसिड सीक्वेंसेस कुड बी फॉर्म, ठीक है। इससे क्या होगा, हेंस और डीएनए, डीएनए मतलब यहां डबल स्टैंडर्ड, और डीएनए वुड बी कोडिंग फॉर टू डिफरेंट प्रोटीन, टू डिफरेंट प्रोटीन, ऑटोमेटिक है कि एक ही डीएनए दो अलग अलग प्रोटीन के लिए कोड करेगा क्योंकि डीएनए का दोनों स्ट्रैंड इन्वॉल्व है, एंड द जेनेटिक इंफॉर्मेशन, एंड द जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसफर मशीनरी, जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसफर मशीनरी है, वुड बिकम मच मोर कॉम्प्लिकेटेड, वुड बिकम मच मोर कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है। हेंस अ डीएनए वुड बी कोडिंग फॉर टू डिफरेंट प्रोटीन एंड द जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसफर मैकेनिज्म या मशीनरी वुड बिकम मच मोर कॉम्प्लेक्स। पहला प्रॉब्लम यह होगा कि जेनेटिक इंफॉर्मेशन ट्रांसफर मैकेनिज्म या मशीनरी जो है वो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा क्योंकि टू डिफरेंट प्रोटीन एट अ टाइम प्रोड्यूस होगा,
ठीक है। अब दूसरा कारण देखो, देखो बहुत इजी है, जब दो डिफरेंट डीएनए बनेगा, दो डिफरेंट डीएनए स्ट्रैंड इन्वॉल्व होगा, क्योंकि दोनों डीएनए स्ट्रैंड क्या होता है, एक दूसरे का कंप्लीमेंट्री होता है, तो उससे जो दो आरएनए बनेगा वो दोनों भी एक दूसरे का कंप्लीमेंट्री होगा, और जब कंप्लीमेंट्री होगा तो वो इजीली एक दूसरे के साथ पेयर अप करेगा, और जब पेयर अप करेगा इट कैन फॉर्म अ डबल स्टैंडर्ड आरएनए, और डबल स्टैंडर्ड आरएनए होने से क्या होगा, दिस वुड प्रिवेंट आरएनए फ्रॉम अंडरगोइंग ट्रांसलेशन प्रोसेस, क्योंकि फिर से डीएनए डबल स्टैंड को एक दूसरे से अलग करने के लिए किसी भी सेल को एक एक्स्ट्रा एनर्जी कंज्यूम करना पड़ेगा। ओके, सेकेंड रीजन इज द टू आरएनए मॉलिक्यूल्स, द टू आरएनए मॉलिक्यूल्स प्रोड्यूस्ड साइमल्टेनियसली would be complementary, would be complementary to each other, and thus would bind together, और ये एक दूसरे से bind करेगा to form double stranded RNA, और जब double stranded RNA का formation हो जाएगा, it hinder translation process, this formation of double stranded RNA, this formation of double stranded RNA prevent RNA from being translated, this formation of double stranded RNA prevent RNA from being translated, ठीक है। तो ये दूसरा कारण है क्या, कि दो RNA मॉलिक्यूल जो प्रोड्यूस होगा साइमल्टेनियसली फ्रॉम टू डिफरेंट DNA, दोनों DNA भी कंप्लीमेंट्री था, और उससे जो दो RNA बनेगा वो भी कंप्लीमेंट्री होगा टू ईच अदर, इससे क्या होगा, दे वुड बाइंड टूगेदर एंड फॉर्म डबल स्टैंडर्ड RNA। जब डबल स्टैंडर्ड RNA का फॉर्मेशन हो जाएगा, इट वुड प्रिवेंट RNA फ्रॉम बींग ट्रांसलेटेड, वो RNA को ट्रांसलेशन करने से रोकेगा, ट्रांसलेशन मीन्स प्रोटीन सिंथेसिस, ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब देखो यहां जो बोले, यहां पे कंप्लीमेंट दिमाग में होगा तुम लोगों का कि सर क्या कंप्लीमेंट्री बोले, देखो जैसे ये मान लो DNA का दो स्ट्रैंड है, शुरुआत में ऐसे रहता है, अनविंडेज गायरेज SSB सिंगल स्टैंडर्ड बाइंडिंग प्रोटीन से ये DNA को अलग किया जाता है। अब एक चीज ध्यान में देखो, ये DNA का दोनों स्टैंड एक दूसरे का कंप्लीमेंट्री है, कंप्लीमेंट्री मीन्स ये चार्गल्स रूल को फॉलो करता है, ए पेयर विद टी बाय डबल बॉन्ड एंड जी पेयर विद सी बाय ट्रिपल बॉन्ड, मतलब मान लो यहाँ पे है ए टी जी सी टी ए, तो इसका उल्टा यहाँ पे टी होता, टी का ए, जी का सी, सी का जी, टी का ए का टी, जब ये दोनों DNA कंप्लीमेंट्री है तो दोनों DNA से RNA बनेगा, इसमें से एक RNA बना, इसमें से एक RNA बना, RNA में सिर्फ इतना अंतर होगा कि थाइमिन के बदले यहां पे यूरेसिल होगा, यानी ए के साथ यू का पेयरिंग होगा टी का नहीं, तो ए यू टी ए जी सी सी जी टी ए यू। अब इसका देखो, टी ए ए यू जी सी सी जी ए यू टी ए, तो ये दोनों, जब ये दोनों DNA चेन कंप्लीमेंट्री था,
तो ये दोनों आरएनए भी तो एक दूसरे का कंप्लीमेंट्री हुआ, क्योंकि ए किसके साथ बॉन्ड करेगा, यू, और जी किसके साथ बॉन्ड करेगा, सी। तो ये दोनों आपस में पेयर अप कर सकता आसानी से, बिकॉज बोथ द आरएनए आर कंप्लीमेंट्री टू इच अदर एंड व्हेन दे बाइंड टुगेदर दे फॉर्म अ डबल हेलिक्स एंड दिस इज कॉल्ड डबल स्ट्रैंडेड आरएनए। समझ आ गया कॉन्सेप्ट? चलो हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। ओके, नेक्स्ट टॉपिक है ट्रांसक्रिप्शन में, नेक्स्ट सब टॉपिक है ट्रांसक्रिप्शन यूनिट। ठीक है, सबसे पहले याद रखना, अ ट्रांसक्रिप्शन यूनिट ऑफ अ डीएनए इज प्राइमरली डिफाइंड बाय थ्री रीजन। कौन सा थ्री रीजन? प्रोमोटर, स्ट्रक्चरल जीन एंड टर्मिनेशन सीक्वेंस। ठीक है, ए ट्रांसक्रिप्शन यूनिट, अ ट्रांसक्रिप्शन यूनिट ऑफ डीएनए इज डिफाइंड primarily by three regions. कौन कौन? That is first promoter. Okay. Second, the स्ट्रक्चरल जीन एंड थर्ड अ टर्मिनेटर रीजन। ठीक है, अब बोला जा रहा है कि डीएनए का दोनों स्ट्रैंड का पोलैरिटी ऑपोजिट है। हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं डीएनए के डबल हेलिकल स्ट्रक्चर में बोथ डीएनए इज मेड अप ऑफ टू पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड और चेन एंड बोथ द चेन आर एंटी पैरेलल। एंटी पैरेलल का मतलब दे आर ऑफ इक्वल लेंथ बट इन ऑपोजिट डायरेक्शन। द टू स्ट्रैंड्स ऑफ डीएनए हैव द टू स्ट्रैंड्स ऑफ डीएनए हैव ऑपोजिट polarity, opposite polarity and the enzyme DNA dependent RNA polymerase and the enzyme DNA dependent RNA polymerase catalyzes the polymerization. किसका polymerization? RNA का, RNA chain का formation. Polymerization in only one direction. ठीक है, और जो RNA का formation होगा किसके द्वारा? डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज के द्वारा। ये एक ही डायरेक्शन में होगा, दैट इज 5-2, दैट इज 5-2-3- डायरेक्शन। ठीक है, देखो ये बात तो सच है, लेकिन ये भी ध्यान रखना, चाहे वो डीएनए का रेप्लिकेशन हो या ट्रांसक्रिप्शन हो, ट्रांसक्रिप्शन या डीएनए रेप्लिकेशन डीएनए के जिस स्ट्रैंड में स्मूथली होता है उस डीएनए का लेकिन पोलैरिटी हमेशा 3-5 होना चाहिए, लेकिन डीएनए या आरएनए का सिंथेसिस
हमेशा स्मूथली किस डायरेक्शन में होता है, 5-2-3 डायरेक्शन में. ओके तो क्या होगा देखो, द स्ट्रैंड विथ 3-2-5 पोलैरिटी एक्ट्स एज अ टेम्पलेट. ये टेम्पलेट की तरह बिहेव करता है, ठीक है, एंड इज नोन एज टेम्पलेट स्ट्रैंड. टेम्पलेट स्ट्रैंड का पोलैरिटी क्या है, 3-5, इसलिए इसको टेम्पलेट कहा गया क्योंकि यही स्ट्रैंड इन्वॉल्व होगा ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस में, नोन एज टेम्पलेट स्ट्रैंड. जबकि दूसरा क्या होगा, एंड द अनदर स्ट्रैंड ऑफ डीएनए विथ 5-2-3 पोलैरिटी, ठीक है, 5-2-3 पोलैरिटी एंड हैविंग सेम सीक्वेंस. और इसका सीक्वेंस एकदम मिलेगा किससे, डीएनए से जो आरएनए बनेगा, एंड हैविंग अ सेम सीक्वेंस एज आरएनए. अंतर कहां पे होगा, एक जगह, ठीक है, एक्सेप्ट थाइमिन रिप्लेस बाय यूरेसिल. थाइमिन की जगह क्या होगा, यूरेसिल, ठीक है, हो गया, इज कॉल्ड क्या, कोडिंग स्ट्रैंड, इज कॉल्ड कोडिंग स्ट्रैंड which is replaced during which is displaced जो ट्रांसक्रिप्शन के समय डीएनए के टेम्पलेट स्ट्रैंड से पूरी तरह से अलग हो जाएगा, which is displaced during ट्रांसक्रिप्शन. ओके तो ये हो गया तुम्हारा ट्रांसक्रिप्शन यूनिट का इंट्रोडक्शन, प्रमोट तुम्हारा इंट्रोडक्शन. अब हम लोग एक एक करके तीनों को जानेंगे, प्रोमोटर क्या है, स्ट्रक्चरल जीन क्या है और टर्मिनेटर क्या है, ठीक है, यहां तक समझ आ गया. ओके ठीक है, अब देखो ट्रांसक्रिप्शन में सबसे पहला क्या है, प्रोमोटर रीजन. प्रोमोटर में क्या होगा, इज अ डीएनए सीक्वेंस, ये डीएनए में पाया जाता है, डीएनए सीक्वेंस है, इज अ डीएनए सीक्वेंस दैट प्रोवाइड binding site किसके लिए, for RNA polymerase chain, for RNA polymerase chain, that provide binding site for RNA polymerase chain. अब ये कहां पे, इसका location क्या है promoter का, it is located at 5-end. It is located at 5-end, that is upstream of the structural gene. 5-end of the structural gene. अब अगर तुम template strand को देखोगे ना तो promoter 3- में दिखेगा, but हम template strand में जो भी promoter स्ट्रक्चरल जीन या टर्मिनेटर का पोजीशनिंग करते हैं, इट इज मेड विथ रेस्पेक्ट टू कोडिंग स्ट्रैंड, ठीक है, इसलिए है, इट इज लोकेटेड एट 5-end ऑफ द स्ट्रक्चरल जीन.
अब क्या होगा देखो, नेक्स्ट इट्स प्रेजेंस, ठीक है, इसका प्रेजेंस, प्रोमोटर का प्रेजेंस, इस प्रेजेंस दैट इज बेस्ड ऑन इट्स पोजिशन, बेस्ड ऑन इट्स पोजिशन, प्रोमोटर के पोजिशन के आधार पर टेम्पलेट एंड कोडिंग स्टैंड आर डिफाइंड, टेम्पलेट एंड कोडिंग स्टैंड आर डिफाइंड, ठीक है। अब कुछ नोटेबल पॉइंट है, टेम्पलेट स्टैंड किया है, ठीक है, और कोडिंग स्टैंड किया। देखो अभी पता चला कि जिस स्टैंड डीएनए का जो स्टैंड का पोलैरिटी 3-5 होगा उसको हम टेम्पलेट स्टैंड बोलेंगे, और टेम्पलेट स्टैंड हमेशा आरएनए सिंथेसिस यानी ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस में भाग लेगा, ठीक है। अब जो एमआरएनए मॉलिक्यूल बनेगा इट इज कॉम्प्लीमेंट्री टू द कोडिंग स्टैंड, कोडिंग स्टैंड उसको बोले हैं जिसका पोलैरिटी 5-3 होगा, ठीक है, और उसको कोडिंग स्टैंड बोले हैं। अब उसके बाद बोले उस कोडिंग स्टैंड का और एक नाम है एंटी सेंस स्टैंड, क्या बोलेंगे, एंटी सेंस स्टैंड। अब नेक्स्ट है स्ट्रक्चरल जीन, स्ट्रक्चरल जीन, इसी से तुम्हारा सिंथेसिस होता है। व्हाट आर स्ट्रक्चरल जीन, इट इज अ ट्रांसक्रिप्शन यूनिट विच इज फ्लैंक्ड बाय, घेरा हुआ किससे, प्रोमोटर ऑन वन साइड एंड टर्मिनेटर ऑन द अदर साइड, इट इज अ ट्रांसक्रिप्शन यूनिट, इट इज अ ट्रांसक्रिप्शन यूनिट फ्लैंक्ड बाय, घेरा हुआ किससे, फ्लैंक्ड बाय द प्रोमोटर एंड द टर्मिनेटर, ये हो गया स्ट्रक्चरल जीन। तीसरा, तीसरा क्या होगा, थर्ड है टर्मिनेटर, ए टर्मिनेटर, ओके, टर्मिनेटर क्या है, यहीं पे आके रिएक्शन यानी ट्रांसक्रिप्शन स्टॉप कर जाते, लिखेंगे इट इज located towards 3- end of क्या, the coding strand, coding strand या template strand के, ठीक है, 3- end में पाया जाता है। now coding strand नहीं यहां पे लिखना है, टेम्पलेट स्टैंड, क्योंकि टेम्पलेट स्टैंड का जो भी पोजीशनिंग कर रहे हैं वो कोडिंग स्टैंड के शुरुआत कर रहे हैं। अब इट यूजुअली डिफाइंस, इट यूजुअली डिफाइंस, व्हाट इट डिफाइंस, इट यूजुअली डिफाइंस द एंड ऑफ द ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस, टर्मिनेटर का मतलब क्या होता है, हटा देना, तो यहां पे रिएक्शन स्टॉप हो जाएगा। तो ये तीन प्राइमरी रीजन है टर्मिनेटिंग ट्रांसक्रिप्शन यूनिट का डीएनए का, कौन से डीएनए का, जिसको हम टेम्पलेट स्टैंड बोल रहे हैं, प्रोमोटर, स्ट्रक्चरल जीन, और थर्ड इज टर्मिनेटर सीक्वेंस। दैट्स ऑल फॉर टुडे, थैंक यू स्टूडेंट्स।